अस्सलाम वालेकुम, आई एम डॉक्टर सलमान फ्रॉम वेबडॉक। आज के इस सेशन में मैं आपको स्नोरिंग या जिसे आप अपनी ज़ुबान में खराटे लेना कहते हैं, इसके बारे में कुछ खास बातें बताऊंगा। ये बेसिकली होती क्यों है? जब आपके जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के जो टिश्यूज होते हैं वो रिलैक्स हो जाते हैं, तो जो सॉफ्ट टिश्यूज जिनको आप बोलते हैं वो जब रिलैक्स हो जाते हैं तो उसकी वजह से ये वाइब्रेशनल साउंड क्रिएट करते हैं। जो वाइब्रेशनल साउंड है इसको हम अपनी ज़ुबान में खराटे लेना या स्नोरिंग कहते हैं। अब इसमें जो है वो काफ़ी सारी कॉम्प्लिकेशन है कि किस वजह से होती है। जिस तरह कि मैंने एक तो आपका नॉर्मल बता दिया कि किस वजह से है, दूसरा इसमें यह है कि कुछ मेडिकल इश्यूज भी हो सकते हैं, जैसा कि आपकी नाक की हड्डी बढ़ी हुई हो या नेजल पॉलिप्स हो या एडिनाइड्स हो या कोई टॉन्सिलाइटिस या कोई और बीमारी हो, तो उसकी वजह से भी ये इंसान जो है वो स्नोरिंग या जो वाइब्रेशनल साउंड है वो प्रोड्यूस करता है। तो इसकी कॉम्प्लिकेशन में क्या आता है कि जब आप जो उठते हैं सुबह तो आपको महसूस होता है कि आपकी जो नींद है वो पूरी नहीं हुई, हालांकि आपने मे बी 8 आवर्स की या 7 आवर्स या 10 आवर्स की अपनी स्लीप ली होती है, लेकिन आप फिर भी टायर्ड फील करते हैं, ड्रॉजी फील करते हैं और वीकनेस फील करते हैं, कन्फ्यूजन होती है, आपको जो आप चीज़ें हैं वो भूलना शुरू कर देते हैं। और अगर बच्चे हैं तो बच्चों में फिर क्या होता है कि वो हाइपर एक्टिव हो जाती हैं, वो कंसंट्रेशन नहीं कर पा रहे होते, इरिटेबल होते हैं। तो आपने क्या करना है कि इसमें सबसे पहले चेक करना है कि इसको रीज़न क्या है। और मोस्टली जो पेशेंट्स जो आजकल के लोग जो हैं उनमें ओबेसिटी बहुत ज़्यादा कॉमन है। तो हमने जो है अगर ओबेसिटी की वजह से, क्योंकि ओबीस जो पेशेंट हैं उनकी जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के जो टिश्यूज हैं वो थिकनेस की वजह से उसमें नैरोइंग जो है वो काज करते हैं, तो हमने ओबेसिटी का जो है वो कंट्रोल करना, अपनी एक्सरसाइज और डाइट प्लान्स जो हैं वो हम ले सकते हैं। उसके अलावा अगर बच्चे हैं तो बच्चों में हमने देखना है कि अगर ये किसी बीमारी की वजह से या साइनसाइटिस है या कोई और इशू है तो आपने उसका ट्रीटमेंट करवाना है। और ट्रीटमेंट के लिए जो डॉक्टर है, जो आपके करीबी डॉक्टर या एंटी स्पेशलिस्ट या कोई भी आप जिससे आप कंसल्ट कर रहे हैं, तो वो आपके एक्सरेज वगैरह, आपके सीटी या एमआरआई करवाएंगे, ये आपकी डिजीज़ की मुनासबत के हिसाब से। तो अब इसकी जो कॉम्प्लिकेशन, जैसा कि मैंने आपको बता दें कि आप जो हैं वो बेहतर महसूस नहीं करेंगे, अपनी जो डेली रूटीन है या एक्टिविटीज़ है वो पूरा नहीं कर पा रहे, तो अपनी इससे बचना है। तो इससे बचने का क्या तरीका है? जैसे मैंने आपको पहले बताया कि अगर आप ओबीज हैं तो अपना वेट लूज़ करेंगे, लेकिन अगर आपको कोई बीमारी वगैरह है तो अपने करीबी डॉक्टर के पास जाएंगे, अपना प्रॉपर मुआयना कराएंगे और अपनी बीमारी के मुताबिक जो है आप जानेंगे और उसके मुताबिक उसको ट्रीट करवाएंगे। और अगर आप जो सोने से पहले कई जो पेशेंट्स हैं, ये लोग हैं, वो खाना वगैरह जो है वो खा लेते हैं जिसकी वजह से भी ये काज करते हैं, तो आपने खाना जो है अपना टाइम से, यानी कि सोने के टाइम से 1 या 2 घंटे पहले खा लें, जो टाइम के ऊपर आप सोएं, ताकि सुबह आराम से आप टाइम के ऊपर रिलैक्स उठें, अपनी करवट के ऊपर सोएं। अपना जो है इससे बचने के लिए जो पिलो है उसको थोड़ा सा आप एलिवेट कर सकते हैं। उसके अलावा जो है आप जो अगर स्लीपिंग पिल्स वगैरह जो पेशेंट्स ले रहे हैं या कोई अल्कोहल जो यूज़ करते हैं, तो उनमें यह है कि आपने थोड़ा करवट के ऊपर सोएं, क्योंकि उसकी वजह से जो आपके टिश्यूज़ होते हैं वो रिलैक्स होते हैं, तो ये दोबारा से आपकी वो नेजल जो आपका जो रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है उसमें ऑब्स्ट्रक्शन काज कर सकते हैं, जिसकी वजह से आप स्नोरिंग या वाइब्रेशनल साउंड जो प्रोड्यूस कर सकते हैं, जिसकी वजह से आपकी नींद जो है वो पूरी नहीं होगी। तो आज के लिए बस इतना ही। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। मेरी वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। बहुत ज़्यादा शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।